हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में आप लोग का एक बार फिर से। तो जो भी टाइपिंग टेस्ट चल रहा है और 17 जुलाई को लास्ट है, उसके बाद स्टेनोग्राफी टेस्ट होगा 29 और 30 जुलाई को। लेकिन मेरा ये चाहे हमको ये नहीं समझ में आ रहा है कि आयोग जब अभी इतना मेहनत कर रहा है तो ये मेहनत तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में किया होता तो कैंडिडेट को बहुत सहूलियत मिलता। जो भी नोटिस देता है आधा अधूरा असमंजस छोड़ देता है। अब जैसा आप लोग एग्ज़ाम में जितने लोग का हो गया है या जितने लोग का भी होना बाकी है, अगर वो देखेंगे वहाँ पर इंस्ट्रक्शन में ये गौर करेंगे यहाँ पर, तो उसमें इंग्लिश 350 और हिंदी 300 वर्ड लिखा हुआ है कि एक्चुअल टाइपिंग में ही होगा। और जब आप लोग टाइपिंग मारिएगा तो इधर तो ऊपर में दिया हुआ आता रहता है मैटर और नीचे यहाँ पर टाइप करना, और बगल में आपको ये सब चलते रहता है। आपने कितना कैरेक्टर टाइप किया, कितना वर्ड आपने टाइप किया, स्ट्रोक कितना जा रहा है। यहाँ पर स्ट्रोक के साथ साथ इस साइड में शब्द भी वहाँ चल रहा था। अगर बहुत लोग स्ट्रोक को लेकर चल रहे हैं तो हिंदी में तो उतना स्ट्रोक नहीं हो पा रहा है जितना होना चाहिए नियमानुसार सेंट्रल एसएससी के। अंग्रेजी में उससे ज़्यादा हो जा रहा है। तो इंस्ट्रक्शन के तहत तो वर्ड ही लेकर चलेगा। अब बहुत सारे कैंडिडेट एग्ज़ाम दे चुके हैं, किन्हीं का एक लाइन दो लाइन छूट गया है तो खैर तो दिक्कत वाली बात है ही। लेकिन जिन्होंने सभी वर्ड टाइप कर दिए हैं उनमें से 4-5 वर्ड गलत हो गया है। अब ये तो आयोग के मूड के ऊपर डिपेंड है, क्योंकि उन्होंने जो 18 जून का जो नोटिस दिया था वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यही लिख दिया था कि 10 मिनट में 35 की रेट से 350 शब्द और हिंदी में 10 मिनट में 30 की रेट से 300 शब्द को टाइप करना है। वो एरर तो बताया नहीं। अब कोई कैंडिडेट को अगर वो फेल कर देता है, जिनका 4-5 वर्ड गलत हो गया है टोटल टाइप किए हुए वर्ड में से, तो कैंडिडेट उसको अब नहीं कह सकते हैं कि आप हमने क्यों फेल किया, हम तो 4 वर्ड गलत किए थे। और कोई उसको कहता भी हो तो कहेगा कि हमने एक्यूरेसी बताया कहाँ था, एरर माफ़ करने के लिए बताया कहाँ था, तो आपको 100% मारना चाहिए था। जब ये सब तो कन्फ्यूजन पॉइंट है और आयोग क्लियर इसको किया नहीं है, और इसी असमंजस का अब तक आयोग इस टाइपिंग वाले मामले में खास करके ज़बरदस्त फ़ायदा उठाते आया है। 27 जनवरी को बोला केवल हिंदी टाइपिंग होगा, 27 जनवरी 2001 के नोटिस में। 18 जून को बोला कि हिंदी और इंग्लिश दोनों होगा। 8 तारीख को जो PDF दिया 4500 पेज का, वो तो समझ में नहीं आ रहा है क्यों दिया। जब उसका एडमिट कार्ड जारी कर वहाँ तक भी क्लियर नहीं था कि स्थिति क्या है। अचानक जब 11 को दे रहा है तो कुछ दूसरा बात नज़र आया। इसी असमंजस का फ़ायदा उठाएगा एक्यूरेसी वाला मामला में, चूँकि वो 18 जून के नोटिस में कुछ नहीं लिखा है एक्यूरेसी के बारे में। और आप लोग इंस्ट्रक्शन को गौर कीजिएगा तो वहाँ साफ लिखा हुआ है कि मॉक टेस्ट में इंग्लिश 70 वर्ड रहेगा, हिंदी 30 वर्ड और 2-2 मिनट का रहता है। तो निश्चित है कि ये 35 का रेट हो गया इंग्लिश वाला। हिंदी में भी 2 मिनट मॉक के लिए, तो ये भी हो गया 30 का रेट। निश्चित है कि शब्द को लेकर के ही चलेगा। अब कोई 300 वर्ड टाइप कर दिया हिंदी में, 5 वर्ड गलत रह गया है, तब ये आयोग के मूड के ऊपर डिपेंड है। और बिहार में अब बिहार एसएससी खास करके असमंजस इतना छोड़ दिया है टाइपिंग वाले मामले में, वो सभी स्टूडेंट अवगत हैं। अब ये उसी के ऊपर डिपेंड है। अगर एरर माफ़ करेगा तो इसमें 4.5 शब्द को सही गलत पर किया जा सकता है, जो बिहार में रूल है। ऐसे रूल रेगुलेशन के तो हट करके काम कर रहा है आयोग। समय पर तो कैंडिडेट द्वारा विरोध किया नहीं गया। अब आगे देखिए। लेकिन वही है, जिनका भी 4-5 वर्ड गलत हो गए हैं, जिनका 2-3 लाइन छूट गया तो खैर अलग बात है, उनके लिए तो मुश्किलें ज़्यादा ही बढ़ गई हैं। लेकिन जो सभी शब्द टाइप कर दिए हैं लेकिन 4-5 वर्ड 8-10 वर्ड छूट गए हैं, अरे गलत हो गए हैं उसमें से, वो अब आयोग के मूड के ऊपर डिपेंड है। क्योंकि नोटिस में तो एरर माफ़ और एक्यूरेसी के बारे में कुछ नहीं बताया है। यही बात है, बाकी आप लोग समझ ही सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार हैं या सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। धन्यवाद।